बहुत ज़्यादा का साफ नहीं। वो यही है कि नहीं जी? कहाँ है बाबा? शांत हो जाएगा तो शांत का निकल रहा है। ये प्राइवेट कंपनी का हेलीकॉप्टर है, सरकार का नहीं। शायद पूछवा दें उससे जाके। चलो बाबा जी कहाँ किन्हीं सीधे धूल मची छोड़ा जाएगा। क्या छोड़ा गया है? उतरने वाली है, काफी दिन रहेगा छोड़ा ये क्या यार, देख नहीं पाएंगे क्या दौड़ रहे हैं? प्रदूषण नहीं करता ये। हो गया काफिला है ये नहीं है गाड़ी अच्छा, वाड़ी। अच्छा अभी उधर से आएंगे कहीं से का कोई है ये नहीं है, है नहीं, है नहीं। उधर से आएंगे, वो बैठ के जाएंगे। अच्छा हेलीकॉप्टर खाली है मतलब।